सो वे गाइस, तो कैसा है सर आप सब बढ़िया होंगे। तो आज की वीडियो में देखो हम लोग ना अपना एनएस बाइक का ना भाई टायर बहुत खराब हो चुका था, तो हमने सोचा चलो टायर चेंज करवा लेते हैं। तो गाइस हम आप चुका टायर चेंज ना, तो ये वाला टायर डलवाने वाला जो आपके सामने दिख ही रहेगा। तो देखो ये भाई जी ने अपना पुराना वाला टायर तो निकाल लिया है, तो अभी नया वाला फिट करेंगे। तो देखते दिखाते ये वाला पुराना वाला तो ले जाते हैं पहले, सबसे पहले दिखाते हैं कैसे आपको जब डाल देता है। ठीक है, तो ये देखो वहाँ से लाइव ये गाड़ी वाले बंदे काम कर रहे हैं, बाकी सारा बंदा जहाँ क्या चल रहा है। और देखो ले आया नया वाला टायर, तो अभी लगवाना गाइस। तो देखो अभी दिखाते हैं। चलो ये भाई ने भाई हमारा टायर लगा दिया, अभी फिट कर रहे हैं, वैसे को निकाल लिया। चलो भाई घर चलते हैं अभी हम लोग। तो देखो भाई टायर भाई तो चल गया, तो अच्छा चल रहा है बाइक पे। अब थोड़ा मज़ा आ रहा है, पता है पहले से मतलब सही चल रही गाड़ी। मतलब टायर अगर गंजा वंजा होगा ना तो सही नहीं चलती, इसलिए टायर को मतलब टाइम टू टाइम चेंज करवा लो और हवा ववा सेट रहनी चाहिए। ठीक है, सबको यार ये बोलूँगा कि अपना बाइक का मतलब बाइक का ध्यान रखो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो गाइस, क्योंकि नेक्स्ट मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। हमारे अब ऐसे ब्लॉग आते रहेंगे, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो गाइस। लव यू एंड टाटा। सड़कों पे चले जब लड़कों के दिलों में तू आग लगा दे बेबी फायर। नकली से न करे तू करे जब देखे हमें झूठी लायर। काला काला चश्मा जचता तेरे मुखड़े पे जैसे काला